सो गाइज़, अगर आपके बर्ड भी फूल कर बैठते हैं और अच्छे से दाना पानी नहीं खाते हैं और बीमार बीमार सा फील करते हैं, तो गाइज़ करना क्या है आपको। मैं आज आपको एक ऐसी दवा बताने वाला हूँ जिससे कि आपके बर्ड फुल्ली एक्टिव हो जाएंगे। दोस्तों, आपको क्या करना है, रात में सबसे पहले अपने बर्ड्स का दाना पानी बाहर निकाल लेना है। देन सुबह सुबह जैसे ही जब आप उनको पानी प्रोवाइड करने जाएं, तो पानी के अंदर आपको ये वाली टैबलेट मिक्स करना है। दोस्तों, इसका नाम है ऑक्सीमाइसिन, और इस टैबलेट के आपको छोटे छोटे टुकड़े कर लेना है दोस्तों, और आधा लीटर पानी में इसको मिलाने के बाद अच्छे से शेक करके अपने बर्ड को प्रोवाइड करना है। 2 से 3 दिन प्रोवाइड करने में ही आपके बर्ड बहुत ज़्यादा एक्टिव फील करने लगेंगे दोस्तों। और कैसे क्या प्रोवाइड करना है दोस्तों, इसका डिटेल वीडियो मैंने पहला कमेंट पिन कर दिया है, तो वहाँ पर डिटेल वीडियो मिल जाएगा।